ये विंद्रा गोकुल की ये जंगल है। यहाँ आज भी बंसी की आवाजें आती हैं। बहुत दूर तक गाय है। बोला ना 500 की 700 गाय है। हाँ, अरे ज़्यादा होगा। हाँ, तो हम 100 गाँव को भी नहीं खिलाए हैं। 100 गाँव को भी नहीं खिलाए। पूरी गाय तो नहीं खाई होगी 5 किलो को। एक कौन सा कुंड है बेटा? कौन सा कुंड है? निधि, ये निधि वन का कुंड है। यहाँ आज भी बंसी की आवाज आती है जंगलों में। इधर आओ, इधर आओ। उधर घूमने की जगह है क्या? अंदर लोग जाते हैं ना। घूमे क्या है? ठाकुर जी बंदर है यहाँ पे। अच्छा हुआ बता दिए। अंदर राधा रानी है, ठाकुर जी है, भगवान। वो तो हम देख के आए उधर से। उधर गए थे मंदिर में। उधर वो सीधा रास्ता, कोई नहीं मिलेगा इधर। सीधा रास्ता गया है वही ना उधर लास्ट में। तो हम देख के आए। अच्छा देखिए इधर बंदर नहीं। ये वृंदावन के जंगल है गाइस। बहुत प्यारा लग रहा है। कभी भी मौका मिले तो यहाँ पे एक बार आइए घूमने के लिए। यहाँ ऋषि मुनि लोग रहते हैं। राधे राधे बाबा। राधे राधे। श्री कृष्ण, श्री कृष्णा। यहाँ पे दोस्त आज भी बंसी की आवाजें आती हैं। राधे राधे। बहुत प्यारी जगह है। राधे राधे, राधे राधे, जय श्री राधे। बहुत प्यारी जगह है। बहुत अच्छा जंगल है। चरण भूमि है। ठाकुर जी रोज गाय चराने आते थे यहाँ पे। महाराष्ट्र रचाया है। बहुत लीला है यहाँ की। देखे हम लोग सब घूमे। वहाँ हम गए थे वो मंदिर में, ठाकुर जी के मंदिर में। के गए थे यही वन से। यही वन से। वन का नाम क्या है? कौन सा वन है? मधुबन। श्याम बन कहते हैं। श्याम वन, बंसीवट, श्याम वन दोनों कहते हैं। मधुबन। मधुबन कौन से है? नहीं, ये श्याम वन है। बंसी वन बोलते हैं, मधुबन वन बोलते हैं। दोनों नाम है इस वन का। बहुत प्यारा जंगल है गाइस। यहाँ पे जरूर आना, एक बार तो आना जरूर। गाय चराने के लिए जगह तो चाहिए भैया। हाँ, यहाँ पे गाय चराने आते थे कृष्णा जी। गाय के लिए तो। हाँ हाँ। यहाँ पे गाय लोग क्या है को भैया? पानी पिलाने को आते थे। एक कुंड का पानी है, अभी इस समय खराब हो गया है। यहाँ पे जानवर लोग आके जंगल से निकल के पानी पी के जाते हैं यहाँ पे। बहुत अच्छा आप लोग सेवा करते हैं गाय को, पंछियों को।